Many greetings to all in one and only your educational platform Royal Education with Vanshika. If you are new to my channel then please subscribe to my channel and press the bell icon for further updates. Like my video and share with your friends. Let's begin. Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, चैप्टर नंबर 12 जो है कंट्रोलिंग। ये मैनेजमेंट का लास्ट फंक्शन होता है, प्लानिंग होता है फर्स्ट फंक्शन, मैनेजमेंट का एंड कंट्रोलिंग होता है लास्ट फंक्शन। तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे मीनिंग ऑफ कंट्रोलिंग एंड नेचर ऑफ कंट्रोलिंग। सो लेट्स बिगिन विद मीनिंग। Meaning of controlling. Controlling may be defined as the process through which manager assure that the activities and result are in conformity with the planned activities and result. Controlling क्या होता है? इससे मैनेजर एश्योर होता है कि जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं और जो रिज़ल्ट आ रहे हैं वो कंफर्म होने चाहिए जो हमने प्लान किया था उसके अकॉर्डिंग। ठीक है, जो हमने प्लान किया था वैसा ही रिज़ल्ट आ रहा है या नहीं। प्लानिंग से स्टार्ट किया था तो हमने जो प्लान किया था वो रिज़ल्ट आ रहे हैं या नहीं, रिज़ल्ट हमारे डिज़ायर्ड हैं या नहीं। It involves verifying whether activities undertaken conform to the plans adopted, instructions issued and results expected. Now nature of controlling. Number 1 is management function. Controlling क्या है? एक मैनेजमेंट का फंक्शन है, क्लियर। कंट्रोलिंग क्या है? एक मैनेजमेंट का फंक्शन है, क्लियर। मैनेजमेंट का लास्ट फंक्शन होता है कंट्रोलिंग। कंट्रोलिंग इज अ फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट। इन फैक्ट इट इज़ अ फॉलो अप एक्शन टू अदर फंक्शंस। ये क्या है? फॉलो अप एक्शन है टू अदर फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट। मैनेजमेंट प्रोसेस कैन नॉट बी कंप्लीटेड विदाउट कंट्रोल। मैनेजमेंट का प्रोसेस कंप्लीट ही नहीं हो सकता विदाउट कंट्रोल। नंबर 2 परवेसिव फंक्शंस मीन्स ये एसेंशियल होता है, हर जगह यूज होता है, इंपॉर्टेंट होता है। कंट्रोलिंग इज एन एसेंशियल फंक्शन ऑफ एवरी मैनेजर। ऑल मैनेजर्स परफॉर्म द कंट्रोल फंक्शन। कंट्रोल इज एट ऑल लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट दो द नेचर एंड एक्सटेंट ऑफ कंट्रोल में डिफर फ्रॉम वन लेवल टू अनदर। नेचर और एक्सटेंट अलग हो सकता है, हर लेवल पे अलग हो सकता है नेचर और एक्सटेंट कंट्रोल का, लेकिन हर लेवल पे चाहिए होता है चाहे उसका नेचर अलग हो। ओके, कंट्रोलिंग इज एन यूनिवर्सल फंक्शन। नंबर 3 कॉन्टीन्यूस प्रोसेस मीन्स इसका एंड नहीं होता, कंटिन्यूस होता है, ये चलता ही रहता है, क्लियर। कंट्रोलिंग इज अ कॉन्टीन्यूस और नेवर एंडिंग प्रोसेस। एक सिंपल सी स्टेटमेंट है, क्लियर। नंबर 4 डायनामिक प्रोसेस। डायनामिक होता है ये। Controlling involve review of standard as well as corrective actions, which may lead to change in other managerial activities. Okay, controlling is a dynamic function, so it leads to change in other managerial functions. Number 5 forward looking. अब जो पास्ट है हम उसको तो कंट्रोल कर नहीं सकते, लेकिन जो हमारा फ्यूचर है हम उसको तो इम्प्रूव कर सकते हैं। हमने जो भी एक्सपीरियंस गेन किया है अपने पास्ट में अपनी मिस्टेक से, हम उनको फ्यूचर में तो इम्प्रूव कर सकते हैं। ऑल राइट, तो ये फॉरवर्ड लुकिंग होती है कंट्रोलिंग। कंट्रोलिंग इज रिलेटेड टू फ्यूचर बिकॉज पास्ट कैन नॉट बी कंट्रोल्ड। इट सीक्स टू इम्प्रूव फ्यूचर रिजल्ट ऑन द बेसिस ऑफ एक्सपीरियंस गेन्ड इन द पास्ट। एंड लास्ट नंबर 6 गोल ओरिएंटेड। Controlling is directed toward the accomplishment of organizational goals in the best possible manner. Controlling directed ही होती है toward the accomplishment of organizational goals. Okay, I hope all 6 clear to everyone. If any doubt left, please do comment below. I will answer to your doubts. एक बार रिवाइज करते हैं। नेचर ऑफ कंट्रोलिंग। नंबर 1 मैनेजमेंट फंक्शन होता है ये। नंबर 2 परवेसिव फंक्शन होता है, मीन्स एसेंशियल होता है, हर लेवल पे चाहिए होता है। नंबर 3 कॉन्टीन्यूस प्रोसेस होता है, ये नेवर एंडिंग होता है, ठीक है, कंटिन्यूसली चलता रहता है। नंबर 4 डायनामिक होता है, डायनामिक प्रोसेस। नंबर 5 फॉरवर्ड लुकिंग एंड लास्ट नंबर 6 गोल ओरिएंटेड। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। स्टे ट्यून्ड फॉर मोर। वी विल कंटिन्यू दिस चैप्टर। जब हमारी कॉमर्स की सीरीज़ कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद हम हिंदी स्टार्ट करेंगे एंड आपको बीच बीच में मोटिवेशनल वीडियोस भी मिलती रहेंगी फ्रॉम नेक्स्ट मंथ। सो प्लीज़ स्टे ट्यून्ड फॉर इट। थैंक यू सो मच।